लास्ट तक देखना, बहुत मजा आएगा। अरे हेलो, अरे भाई गेट नंबर 3 मेट्रो का, और यहाँ पे बगल में मेरे चिपकली बैठी है गंदी सी, वहीं पे बैठा हूँ, आजा। अभी अचानक से डर जाएगी। मेरे को ही देख रही है भाई, लग रहा है काट लेगी। एक मिनट रुक जा, लग रहा है काटने वाली है। हाँ जी मैडम। आपको लड़के से बात करने की तमीज नहीं है? मैडम लड़कियों से बाद में बात करूंगा, पहले चिपकली से बाद में बात करूंगा मैडम मैं। आपने मुझे चिपकली कैसे बोला? आपको इसको बेवकूफ बनाता है। चिपकली हो तो आपने ही बोला है। ये मैडम आपको थोड़ी बोला मैंने। क्या कर रहे हो तमीज ये नहीं? बगल में चिपकली देखा। किसकी बात कर रहे थे? ये लग रहा काट लेगा।